को डांटे। पहले तो आंटी जी की ये कांच की बोतल तोड़ दी, उसके बाद उनको बुरा भला भी सुना रहा है ये लड़का। और तो और उसके बाद अंकल जी को जाके चुगली भी करता है कि आंटी जी से कुछ भी नहीं होने वाला। अंकल जी से ये बात बिल्कुल भी सहन नहीं होती और उन्होंने सोचा कि क्यों ना मैं अपनी बीवी की मदद करूं। उन्होंने एक लकड़ी का टुकड़ा उठाया और अपने हाथ की कला दिखाना स्टार्ट कर दिया। तो अंकल जी यहाँ पे अपने हाथ की कला दिखा रहे हैं, तब तक मेरे एक सवाल का जवाब दीजिए। आपने कभी ऐसा सुना है कि किसी ने चैनल सब्सक्राइब किया हो और उस बंदे की मौत हो गई हो? नहीं ना, तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जो आप 30 सेकंड की वीडियो देख रहे हैं उसे बनाने के अंदर मेरे को पूरे 2 घंटे लगे। और यहाँ पे अंकल जी ने अपना काम पूरा कर दिया और उनको एक लकड़ी की बोतल बना के दी है जो कभी भी नहीं टूटेगी, वो जो बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव और सुंदर लग रही है। जो लोग चैनल सब्सक्राइब नहीं करेंगे उनके हाथ में जो प्यारा स्मार्टफोन है वो टूट सकता है, तो रिस्क ना लीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड।